हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी कोई छींकता है तो लोग ब्लेस यू बोलते हैं। क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों है? कुछ मेडिकल रिपोर्ट्स की माने तो छींकते समय चेस्ट और हार्ट के ब्लड फ्लो में बदलाव होता है। कुछ लोगों का मानना है कि जब कोई व्यक्ति छींकता है तो उसका हार्ट सेकंड के कुछ हिस्से के लिए काम करना बंद कर देता है और व्यक्ति मौत को मात देकर वापस आता है, इसलिए उसे ब्लेस यू बोला जाता है। ज़्यादातर मेडिकल रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा नहीं है, लेकिन यह जरूर बोला जाता है कि छींक को रोकना नहीं चाहिए। कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।